जो इज्जत ना करे तुम्हारी, जिसे आदत न लगे तुम्हारी, जिसे तुम्हारी नामौजूदगी परेशान न करे, जिसको तुम्हारी नाराजगी हैरान न करे। मोहब्बत वो नहीं होती जो तुम्हारे होंठों की चुप को सुने, जो बातें तुम्हारी आंखों में पढ़े, तुम्हारे लिए इस जहां से लड़े, जो तुमको जोरों से हंसना सिखाए, तुम्हारी चोट पे आंसू बहाए, जो आईने से तुमको मोहब्बत कराए। मोहब्बत वो होती है